सुनाएंगे। अभी हम आपको एक जगह लेके जा रहे हैं, वहाँ पटाखे सुनाएंगे आपको इसकी। वो है लोग सारा पंजाबी में होने वाला है। लेकिन सानू पंजाबी नहीं आती, थोड़ी बहुत आती है, वो थोड़े सामने करते पे आप। चलो फिर मिलते हैं मोटो ब्लॉग में। मजेदार भाई। कम बैक, कैसे आप सारे बढ़िया होंगे? बढ़िया है ना। तो भाई तुम्हें तो इंट्रोड्यूस करवा दिया भाई से, और भाई की आज हम लाए हैं इलेक्ट्रा बुलेट, जो कि भाई ने खरीदी है। कब खरीदी भाई? बड़े भाई की खरीदनी है, बड़े भाई अच्छा, ने बड़े भाई की, बड़े भाई ने भेज दी मतलब कि। हाँ, बड़े भाई की थी, खड़ी हुई थी, मैंने कहा मेरे को दे दो, तो मैंने उसको पूरा ठीक कराया। और सबसे बड़ी बात, सबसे अमेजिंग बात कि भाई उल्टे पाँव वाली है। उल्टे पाँव की है। आज इसको चलाएंगे और पूरा बताएंगे क्या है, मज़ेदार है। इसकी यार ये ना अपने आप इसकी ग्रिप निकल गई, बस ग्रिप के लफड़ हो गया, बाकी सब तो सही है। बाकी भाई इसकी आवाज़ अभी आपने सुनी होगी, और भाई क्या मतलब कि पब्लिक रिएक्शन रहे इस बाइक, मतलब कि साइलेंसर आवाज़ के कह लो भाई, सब मुड़ मुड़ के देखते सब हैं। मुड़ मुड़ के देखते हैं। वो होता है ना, जैसे ब्लॉगर जो होते हैं ज्यादा बच्चों की रिएक्शन हाँ। देते हैं, ठीक है, तो इसमें ना बच्चों के रिएक्शन आते हैं। पर मैंने बताऊँ क्या करा, मैंने एक बार ऐसे चल चल पटाखा मार दिया। उस टाइम मैं नई ली थी, सीख रहा था, मैंने लड़कियों के सामने पटाखा मार दिया। भाई लड़कियों ने ऐसे चिल्ला के, वो होता ना रिएक्शन दिया, डर गई रिएक्शन दिया इसमें। कि मैंने तो रिएक्शन देखा नहीं, देखा किसने, जो मेरे पीछे दोस्त बैठे थे ना, वो बता रहे कि बाबा लड़की चमक गई, लड़की चमक गई। अभी गली में आ रहा था, जब भी तो चमक गई थी एक वो आंटियां थी ना, वो आंटी थी, एक लड़की भी तो थी साथ में। मैं लड़कियों पर ज्यादा ध्यान देता नहीं यार, मैं सुबह मून मैन हूं ना। ओह अच्छा, चलो भाई बढ़िया है भाई। तो अब चलेंगे वाली बाइक इलेक्ट्रा। हाँ हाँ, मज़ा आने वाला है भाई। ब्रेक का ध्यान रखियो यार बस। हाँ, अभी मैंने जस्ट चलाई ना, तो मैं इधर ब्रेक मार रहा, ब्रेक इधर थी। चलो आराम से चलाएंगे। पहले तो न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल के लिए होता है, और गियर से। आवाज़ सुनो गाइस, आवाज़। अपन को तो थोड़ी आदत बंद हो गई। हाँ, इसको न्यूट्रल डालो वापस। बहुत बकचोदी होती है भाई इसके अंदर। हो गई, फिर से चालू करेंगे। न्यूट्रल पहला गियर डाल दिया है। बहुत आवाज़ कर रही है भाई, इसका गियर क्यों नहीं लग रहा? गियर लग रहा है। मज़ा आ रहा है भाई इसको चलाने में, मतलब कि रॉयल लुक सी आ रही है, मतलब कि भड़ भड़ की आवाज़ आ रही है, वाइब्रेशन हो रही है बॉडी पूरी, वो मज़ा आ रहा है। बाकी इसमें उल्टी ब्रेक है ना, तो थोड़ा उसमें डर लग रहा है। मैं गियर समझ के उसको मार रहा हूँ, और ब्रेक समझ को इसके क्या बोल रहा हूँ मैं, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा। अब मोड़ने में दिक्कत होगी भाई। मुझे लग रहा है इसकी ना भाई पेट्रोल ख़त्म हो गया है, चल नहीं रही है। भाई नहीं चल रही है। हाँ, पागल कर दिया भाई, लिटरली हार्ड है इसको चलाना। क्या हो गया? बारिश भी स्टार्ट हो गई है गाइस।
अनिरुद्ध भाई को बुलाना पड़ेगा, वही करेंगे भाई। होगी मेरी हवा टाइट इसको चलाने पे। हाँ वैसे मज़ेदार है भाई, जितनी चला के लाया मज़ा आ गया। अब अनिरुद्ध भाई को बुलाते हैं, खा गए। हनी भाई भाई कहाँ पर हो? मैं वहीं पे खड़ा हूँ, क्या हो गया? ये बंद हो गई, चल नहीं रही। भाई पीठ दर्द हो गई भाई। कहाँ पे है तू? कहाँ पे है? यहीं पर ही कूड़ेदान के बिल्कुल सामने खड़ा हो। चल आ रहा, कोई दिक्कत की बात नहीं। मेरे को बहन चोद को डर ही लग रहा था कि अभी तो बाहर खिला वापस क्यों नहीं आ रहा। क्या ठुल्लो ने तो पकड़ लिए। नहीं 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 आ जा। उससे बैठ के आ रहा हूँ। ओके कोई नहीं। आ रहा हूँ। ब्लॉक कर लियो चीज का। हाँ हाँ ठीक है। हाँ हाँ भाई ब्लॉगर का यही होता है, हर चीज़ का ब्लॉग बनाना है, चाहे आपके साथ कुछ भी हो जाए। एक बारी फिर से स्टार्ट करके देखते हैं, बाकी बंद करते हैं एक बारी। स्टार्ट। हाँ भाई स्टार्ट हुई। वही है भाई, तेल का कुछ इशू है इस बाइक के अंदर, बाकी ना चलने में बिल्कुल सही है। हाँ लिटरली भाई नहीं हो रहा भाई, हालत फूल गई। हालत नहीं, सांस फूल गई। आ गया भाई। थैंक यू सो भैया, फीचर कर वीडियो में। कैसे हो भैया? थैंक यू सो मच। मत करो यार, मैं ओके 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 ओके। नहीं डालूंगा, टेंशन मत लो। हाँ भाई हवा टाइट है भाई, खत्म हो गई क्या? बंद हो गई क्या? हाँ बंद हो गई। अरे तूने इसकी पेट्रोल ऑन नहीं करा हुआ ना भैया? अभी खुद बंद करा है? कुछ नहीं बंद करा, खुद ब खुद हुआ है चलते। वही ना, पेट्रोल ऑन नहीं करा तूने इसका? पेट्रोल कहाँ से ऑन होता है? ये बोलो तो सही तेरे को, पेट्रोल ऑन करना पड़ता है ना। पेट्रोल खत्म हो गया होगा क्योंकि पेट्रोल की। अच्छा रुक जाओ, मैं ऑन करता हूँ। अब तेरे से ऑन नहीं होगी वरना। ये भाई ट्राई करो। बैठो भाई। कहाँ चलना है? घर चलना है? पीछे लूँगा। मोड़ ले, मैं मोड़ ले रहा हूँ। फाइनली गाइस स्टार्ट हो गई, फिर से बंद हो गई। इसमें रेस देकर ही रखनी है? नहीं रेस देखे नहीं, इसके मन की है ये बंद हो जाती है या कभी बैठा जाती है। कार्बोरेटर का लफड़ा ना, बस मार दे वही नहीं क्या। अरे बहन का पेट्रोल कैसे रेस रहा है इसका? अरे भाई भाई देख कैसे रेस रहा है, कितना ज़्यादा गिर रहा है भाई। क्या करें इसका? बहन जो पहले टप टप गिरता था, अब कैसे भर भर के गिर रहा है। अभी भाई बाइक की सर्विसिंग करवाई थी, वो भी सही से नहीं हुई है। अभी फिर से सर्विसिंग करवाएंगे भाई, कुछ काम भी है, वो भी हो जाएगा तब जाके सही होगी पूरी बाइक। हाँ रुके कब? मैं कह रहा हूँ घर चले खड़ी करते इसे। चलो घर ही करते। क्योंकि ना मेरे को लग रहा है कि मैं लफड़ा ना गिर जाए इसका ना। चलो कोई ठीक करा दिक्कत लो ना, फिर आइयो तो एक बार ये ना, ये ब्लॉक तो डाल दियो। ओके। उसके बाद इसको सो गाइस से ना इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे आगे। पहले ये ब्लॉक तो डाल ही देंगे। हाँ ये वाला तो डाल देंगे, बट एक और बार ये वाला व्लॉग आएगा इसका, ही ऐसी बाइक का, ठीक है? सच बताओ भाई, ओनर ही चला सकता है अपनी बाइक को, कोई और नहीं चला सकता, क्योंकि उसी को आदत होती है उस बाइक की, कैसे चलेगी क्या होगा उस बाइक में। हाँ ज़्यादा ही पेट्रोल गिर रहा है तो अभी रहने देते थोड़ा, ठीक है? जब पूरी सही होएगी, जब बनाएंगे अच्छे से। पेट्रोल ही है यार इतनी। घर ले लो, पीछे ही तो है घर अपना, घर ले लो। तो गाइस हम चला तो पाए नहीं सही से, बट हम बैठे बैठे फील ले लेंगे। अरे यार सही है, पेट्रोल गिर रहा है। हाँ बहुत ज़्यादा गिर रहा है भाई, ये तो मेरे को खुद को डर लग गया बहन का थोड़ा। आधी टंकी खराब कर देगा। मैं टंकी 200-300 की डलवाता हूँ। है टंकी 200-300 की डलवाता हूँ मैं। अच्छा
भाई अभी हम आ रहे थे दिल्ली कैंट, ये सदर बाजार मार्केट है पूरी, भाई इधर ही रहते हैं। ये दिल्ली बुलेट है ना, हाँ ये दुकान है उनकी, राम लवाया। अच्छा बहुत फेमस दुकान है ये। चलो बढ़िया। सब यहाँ के आके पकौड़े वकौड़े खाते हैं। इसके अंदर ना कुछ प्रॉब्लम हो गई है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पेट्रोल गिर रहा है, यहाँ से लीक हो रहा है, मेरे को नहीं पता क्या प्रॉब्लम है। तो अभी इस ब्लॉग को यहीं पर ही एंड करते हैं। ब्लॉग में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती है इस वीडियो से ब्लॉग में, टिल देन बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय बाय। थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग दिस फिर से वीडियो। आएंगे। सब्सक्राइब कर देना यार प्लीज, ठीक है। ये भाई को भी नहीं मेरे को तो करना है, इसको तो कर लेना यार। फिर से बनाएंगे इस पे ब्लॉग जल्दी, जब ये सही हो जाएगी। इसको और अच्छा करा दूंगा, 1 महीने के बाद इसको सही करा दूंगा। चलो गाइस बाय। भाई जीनो लेनी पड़ेगी भाई, आवाज नहीं है इसमें बढ़िया है, 300 कम है क्या? भाई, बहुत कम है। अंकल इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। रेस दो। आ जाओ, अरे आओ, आ जाओ। अरे यार ऐसे आओ तो सही। आ जाओ। आओ रेस दो, ऐसे रेस दो के देखो एक बारी। अरे हम नहीं ठीक है। अरे आओ तो सही। अरे कुछ नहीं, हम नहीं। अरे यार कुछ नहीं कर जाओ। नहीं पीछे बैठोगे। अरे आओ एक बारी स्क्रीन पे बैठो, आ जाओ। बिल्ली मारूंगा। रिएक्शन आ जाएगा वो क्या। आ जाओ।